आज मेरी मौसी आने वाली थी तो मम्मी ने पहले ही आलू बड़े के बैटर तैयार रखा था। पर उनका आना कैंसिल हो गया तो मैंने सोचा इसके लिए कुछ अच्छा नाश्ता ही बना लिया जाए। तो मैंने इसके अंदर थोड़े चीज़ बॉल्स भरे और इसे सेलो फ्राई कर लिया। ये देखिए झटपट नाश्ता तैयार हो गया और शाम को मैं इसे चाय के साथ ज़रूर खाऊंगी। आपको भी अच्छा लगे तो ज़रूर ट्राई करिएगा। और आगे की रेसिपीज़ जानने के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए चैनल को। और ये रेसिपी पसंद आए हो तो इस रेसिपी को ज़रूर लाइक करिएगा। और ये देखिए हमारा झटपट नाश्ता बनके तैयार हो गया। ये है चीज़ बर्स्ट बॉल्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग।